दोस्तों आज हमारे पास ये सैमसंग का अल्ट्रा स्लिम टीवी आया है। इसमें प्रॉब्लम वन टाइम ब्लिंकिंग की है। दोस्तों मैं आपको चेक करके दिखा देता हूँ। ये देखिए दोस्तों, और मैं इसकी सप्लाई भी चेक करवा देता हूँ। ये देखिए दोस्तों, अभी इसकी सप्लाई ड्रॉप हो रही है। अगर आप इसकी रिपेयरिंग का फुल वीडियो देखना चाहते हैं दोस्तों, तो हमारे यूट्यूब चैनल पर जाकर देख सकते हैं।